तो यहाँ पे एक स्प्लिट एसी आप देख सकते हैं। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। मैं आपको नज़दीक से अगर सुनाऊँ साउंड, ये साउंड आप सुन पा रहे हैं। अब ये देखिए साउंड कहाँ से आ रहा है पता है। ये साउंड, इसमें जो प्रॉब्लम है, एक तरफ मोटर लगा हुआ है, इस साइड में मोटर लगा हुआ है और इस साइड में बुश असेंबली लगा हुआ है। तो ये बुश असेंबली क्या है, ढीला हो गया है, ख़राब हो गया है। तो बुश असेंबली को चेंज करना पड़ेगा और मोटर को इंस्टॉल करना पड़ेगा, तभी ये सही होगा। लेकिन अगर आप घर पे ही फिक्स करना चाहते हैं, इसे टेक्नीशियन को नहीं बुलाना चाहते हैं, तो देखिए ना, अगर पुराना एसी हो जाता है तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा गैप है, ये अच्छा से बंद नहीं हुआ है। तो जब एसी जब पुराना हो जाता है तो इसके पार्ट, इसके कवर थोड़ा ढीले हो जाते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए, इस कवर को थोड़ा सा मैं नज़दीक करूँगा तो ये साउंड बंद हो गया, आप सुन सकते हैं, क्योंकि कवर अच्छे से बंद हो गया। तो अगर इस तरह से है, स्क्रू टाइट करने पर नहीं हो रहा है, तो अब देखिए मेरे पास ये टेप है, इस टेप को मैं यहाँ पे फिक्स करूँगा। उसके बाद देखते हैं कि साउंड किस तरह से बंद हो जाता है। देखिए, इसको मैं नज़दीक कर रहा हूँ तो साउंड बंद हो जा रहा है। लेकिन अगर बुश असेंबली को चेंज कर देते हैं, मोटर को अच्छे से इंस्टॉल करवा देते हैं, तो ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो चलिए हम टेप मारते हैं यहाँ पे अच्छे से। उसके बाद, क्योंकि बुश असेंबली हम बाद में चेंज करेंगे, अभी नहीं चेंज करने वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें मैंने टेप लगा दिया है और ये अच्छे से बंद हो चुका है। अभी इसका साउंड ये बंद हो गया है, लेकिन ये इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। इसका बुश असेंबली चेंज करना ही पड़ेगा और मोटर को फिक्स करना पड़ेगा। साउंड जहाँ से आ रहा है ये बुश असेंबली का साउंड है। बुश असेंबली ख़राब हो चुका है, ये इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। बाद में फिर से साउंड आएगा, ज़रूर आएगा, क्योंकि इसका बुश असेंबली ख़राब हो चुका है, ढीला हो चुका है, जिसे मैंने टेप मार करके फिक्स किया। तो ये कुछ समय तक, अभी देखिए साउंड बंद है, अभी बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। जो बुश असेंबली का आप नज़दीक से सुनिए, बुश असेंबली का जो साउंड आ रहा था वो साउंड अभी नहीं आ रहा है, अभी साउंड बंद हो चुका है। लेकिन इसे आपको अच्छे से फिक्स करना पड़ेगा, बुश असेंबली चेंज करना ही पड़ेगा हर हाल में। इसका कोई उपाय नहीं है कि आप बुश असेंबली चेंज नहीं करेंगे तो चल जाएगा। बुश असेंबली आपको चेंज करना ही पड़ेगा। तो बस इतना सा